गोला कबाब बनाते हुए कुछ बिगनर्स को ये प्रॉब्लम होती है कि उनके गोला कबाब टूट जाते हैं। तो उसके लिए करना क्या है, मेरे पास हल है ना उसका। तो आपने क्या करना है, जब आपने वो मसाला पीस लेना है तो उसके अंदर एक पीस स्लाइस डबल रोटी का भीगा हुआ उसके अंदर मिक्स कर देना है। तो आपके गोला कबाब यकीन करें कभी भी नहीं टूटेंगे। गोला कबाब बनाते हुए कुछ बिगनर्स को ये प्रॉब्लम होती है कि उनके गोला कबाब टूट जाते हैं। तो उसके लिए करना क्या है, मेरे पास हल है ना उसका। तो आपने क्या करना है, जब आपने वो मसाला पीस लेना है तो उसके अंदर एक पीस स्लाइस डबल रोटी का भीगा हुआ उसके अंदर मिक्स कर देना है। तो आपके गोला कबाब यकीन करें कभी भी नहीं टूटेंगे।